अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। तो ये है जी हमारे पास एक इलेक्ट्रिक गीज़र जो कि आया हुआ है स्केलिंग के केस में। इसके अंदर स्केलिंग बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से ये गर्म नहीं कर रहा था। तो स्केलिंग जब होगी तब भी ये जो है एलिमेंट हमारा बहुत काम तो सही कर रहा होगा, लोड पूरा ले रहा होगा, लेकिन ये गर्म नहीं करेगा। तो ये स्केलिंग आप नीचे देख सकते हैं कितनी स्केलिंग निकली है, तकरीबन 3-4 किलो। तो इससे हम लोगों ने स्केलिंग निकाली है। बाकी एलिमेंट बिल्कुल ठीक था, ओके था। तो अब ये बिल्कुल ठीक काम कर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।